अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, अल्लाह ताला दी रहमत करम फजल दे नाल अज वीडियो शुरू करते हैं जी। तो नाज़रीन अज असी जंगशाही रेलवे स्टेशन तो 1 साल पुरानी वीडियो लैके तुहाडी खिदमत च हाज़र होए हैं। तो सामने फ़हीम साहब खड़े हैं तो इत्थे तुसीं देखिया होना कि मौसम अपना स्पैंकी एक्सप्रैस वाला भी बैठा सीगा। सब तो पहला ट्रेन एक्शन जिहड़ा जी हैगा जी 45 पाकिस्तान एक्सप्रैस है जी G40 9012 दे नाल बड़ी ज़बरदस्त किस्म की स्पीड दे नाल गुजरी सीगी इत्थों। तो सब तो पहला ट्रेन एक्शन हाई स्पीड ट्रेन एक्शन इंजॉय करो, फिर तुहानूं असीं दूसरा ट्रेन एक्शन दिखाने हैं। जी तो नाज़रीन पहला ट्रेन एक्शन तुसीं देखिया जंगशाही रेलवे स्टेशन तो। चलो हुण तुहानूं असीं दूसरा ट्रेन एक्शन दिखाने हैं। अचानक ही साढ़े बैठसी बैठे से रिलैक्स हो गए तो सामने 79 मिनट एक्सप्रैस आ गई ZCU 30 के नाल 6316 से नाल लगा आया तो भी अच्छी स्पीड के विच लंघी है। मगर जो G40 गुजरे दो तीसरा एक्शन दिखाने G40 का वो ZCU ने स्पीड नहीं मारी, मगर बहरहाल फिर भी अच्छी स्पीड सीगी तो काफ़ी अच्छी स्पीड के नाल आ रहे हैं। तो दूसरा ट्रेन एक्शन इंजॉय करो जंगशाही रेलवे स्टेशन। जी तो नाज़रीन देखा तुसीं दूसरा ट्रेन एक्शन स्पीड की बस कुछ नॉर्मल जी सी, ज़्यादा तेज़ नहीं सी हैगा। तो अज का तुहानूं आखिरी ट्रेन एक्शन दिखाने जी 41 पराक्रम एक्सप्रैस G40 9032 के नाल जंगशाही रेलवे स्टेशन तो थोड़ा पास करेगी जी बड़ी ज़बरदस्त स्पीड तो। उस दिन स्पीड भी जिहड़ा फ़हीम साहब ने बनाया सी जंगशाही रेलवे स्टेशन का 41 पराक्रम एक्सप्रैस से विनर हुई सी 112 किलोमीटर की स्पीड के नाल गुजरी सी तो बड़ी ज़बरदस्त स्पीड के नाल आ रही है G40 एंगर G40। जी तो ख़वातीन तीनों ट्रेन एक्शन तुसीं देखे होने तुसीं दसना कि जी सब तो तेज़ रफ्तार जी ट्रेन लगी दस दिता तुहानूं कि सब तो तेज़ रफ्तार लगी। ये नाल मैनूं राशिद हुसैन नूं दिओ इजाज़त, फिर इंशाअल्लाह ताला इस तरह की तेज़ रफ्तार बेहतरीन ट्रेन वीडियो के नाल तुहाडी खिदमत च हाज़र होवांगे। उदों तक अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत सारा ख्याल रखो।